10 minutos का चलेगा। मंगा क्या है कम है और खुलेगा 5 मिनट में नहीं खुलता खुलेगा खुलेगा ऐसे चालू होगा सब कर लेंगे ना जो काम करो सामान लागू है तफा जल्दी लाना मेरे भाई तो रेगुलर नहीं होगा चाहिए ये रहता है थोड़ा ये करो प्लस में है अपना इधर पे लगा तो नहीं देख नहीं रखा था क्या डबल वो इलेक्ट्रिक टेप है ना कैंसल की Good.